हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रॉनिक मिस्त्री में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं डी फ्री डिस्क के साउंड नहीं आता है उसके प्रॉब्लम के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं डी फ्री डिस्क की ओर। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें लाइट आ रहा है पर इसमें साउंड की प्रॉब्लम है। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ का जो रेजिस्टेंस था वो जल चुका है। दोस्तों, इस वजह से इस डी फ्री डिस्क में आवाज़ नहीं आ रहा है। और दोस्तों, ये हमारा जो आईसी है, ये आईसी बिल्कुल ठीक है। दोस्तों, यहाँ पर एक कैपेसिटर दिख रहा होगा। इस पॉइंट से दोस्तों हमें इस पॉइंट पर एक जंपर करना है। और दोस्तों, आपको ध्यान में ये चीज़ रखना है कि इसको बीच से कट कर देना है, क्योंकि इधर का सप्लाई इधर ना आए इस वजह से। तो इससे एक वायर यहाँ जोड़ेंगे और दूसरा वायर यहाँ पर। तो दोस्तों, मैं जंपर कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं जंपर कर चुका हूँ। इसी तरह से आपको भी करना है। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।